आप लोगों ने समोसे में आलू की स्टफिंग वाला तो समोसा ट्राई ज़रूर करा होगा, पर चाउमीन वाला समोसा कभी ट्राई करा है तो जो भी करे हो ट्राई, तो वो ना कमेंट करके बताना कि हमने ये ट्राई करा है। पहले क्या करना है, एज वेल एज़ आपको कॉर्नफ्लोर, मैदा, आटे की एक डो बना के उसमें चाउमीन बना के उसके स्टफिंग डाल के समोसा का शेप दे देना है और उसमें उसे ना गरम तेल में फिर फ्राई कर देंगे। फिर हमारा बन के तैयार हो गया। अभी हमारा चाउमीन समोसा बन के तैयार हो गया। ये देखो चाउमीन की स्टफिंग है इसमें। अभी हम इसे ट्राई भी करेंगे। फिर ना मुँह में घुलते ही मुझे तो बहुत बढ़िया लगा। आप भी बताना आपको कैसा लगा।